तो गाइस अगर आपको ये पूरी वीडियो देखनी है तो नीचे जो टेक्नोक्राफ्ट लिखा हुआ है वहाँ पर जाकर आप क्लिक कर दीजिए, और ऊपर जो टेक्नोक्राफ्ट लिखा है वहाँ पर जाके क्लिक कर देना, और वीडियो सेक्शन में जाकर आप पूरी वीडियो देख सकते हो। तो मिलते हैं उस वीडियो में, तब तक के लिए बाय।